वालेकुम, कैसे हैं सब। उम्मीद है सब दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, जैसा कि पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि हम केम की जो केम को खोल के उसको ग्रीस करेंगे। तो दोस्तों अब हम इसके फ्रंट हिस्से को करेंगे और इसके बाद एक वीडियो में और बनाऊंगा। उस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपने नीचे पीछे जो इसके बैरिंग है उस बैरिंग को ग्रीस कैसे करनी है। तो दोस्तों इस वीडियो के बाद वो बैरिंग वाली वीडियो बनाऊंगा। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को भी दबा दें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक लाजमी करिएगा। चलते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों इस वीडियो के बाद आपने बैरिंग वाली जो मशीन के पीछे पुली के अंदर बैरिंग है उसको ग्रीस करने की वीडियो देखनी है। तो आपने वो वीडियो जब देखनी है तो उसके बाद आपकी मशीन की आवाज़ बिल्कुल स्लो हो जाएगी, ठीक है। तो जो मैंने पिछली 2 वीडियो बनाई है आप उसको भी देख लें एक बार और इसको भी देख लें, ताकि आपको अच्छे तरीके से पता चल जाए कि आपने क्या क्या काम करने हैं, तो आपकी मशीन की आवाज़ कम हो जाएगी। दोस्तों ये जो चीज़ें मैंने आपको बताई है इससे आपकी जो मशीन की मुकम्मल तौर पर सर्विस हो जाएगी, बिल्कुल आवाज़ कम हो जाएगी। क्योंकि इस मशीन के अंदर ऑयल पंप नहीं होता, इसलिए इसकी जो आवाज़ होती है ना वो अगर इसको ऑयल ना मिले ज़्यादा देर तक तो इसकी आवाज़ ज़्यादा हो जाती है। इसको खोलने इसी तरीके से जिस तरह मैं आपको बताऊंगा वैसे के वैसे। इस पेज को खोलने से पहले आपने इसको कटर को बाहर से खोल लेना है। तो यहाँ पे 2 पेज है, इसको भी खोलना है और इसके ऊपर एक लगा हुआ पेज उसको भी आपने खोलना है। इस साइड पे यहाँ पे 2 पेज लगे होंगे, इनको भी खोल लें। फिर इसके ऊपर जो पेज लगा इसको खोल लें, इसको फुल लूज कर लें और इसको इस तरह बाहर निकालना है, ठीक है। ये देखिए इसको जैसे मैंने बाहर निकाला सेम आपने इससे निकाल लेना है। और बाहर निकालने के बाद यहाँ से ये वाला जो पेज हमने लूज किया था एक हमने इसको खोलना है और दूसरा जो इसके नीचे पेज लगे हुए हैं इनको खोलना है। इसका जो चूड़ी होती है वो उल्टी होती है, आपने इसको सीधी तरफ जिस तरह टाइट करते हैं वहाँ पे उस तरफ करना है ताकि ये अच्छे से काम करे। और इसको बाहर निकाल लेना। दोस्तों ये देखिए यहाँ पे हमने इसको इतना खोल लिया है जहाँ पे हम अब यहाँ पे इसकी जो ग्रीस है इसको कर लेंगे ताकि इसकी यहाँ से अगले हिस्से की आवाज़ भी कम हो जाए। तो दोस्तों ये वीडियो लंबी हो रही है, मैंने इसको इस वीडियो में आपको खोलने का तरीका बता दिया। अगली वीडियो में मैं आपको इसकी फिटिंग का तरीका बताऊंगा और साथ साथ ग्रीस करके भी दिखाऊंगा। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक लाजमी करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।